हेलो नमस्कार दोस्तों। आज हम अपनी एल्टो K10 का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट फीचर के बारे में बात करेंगे, जो कि गाड़ी का सायरन होता है, जिसको हम बजर बोलते हैं। तो जो बजर होता है, ये बारिश का टाइम है, मौसम ख़राब है, खासकर गांवों में, हर जगह शहरों में भी गड्ढे मिलते हैं। तो वहाँ पे क्या होता है कि जो इसका जो बजर होता है वो यहाँ पे प्लेसमेंट किया हुआ होता है, इसके अंदर हेडलाइट के नीचे। तो बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता, कंफ्यूज हो जाते हैं और वो एजेंसी के चक्कर काटते हैं। मैं खुद 2-3 बार एजेंसी में गया, उसमें पानी भर जाता है कि वो बिल्कुल ही इस टायर के नज़दीक है। तो उसको लेके फिर एजेंसी में वही बातें होती है, सर इसमें पानी चला गया, हम क्या करें, पूरे पूरे दिन वहाँ पे वेट करो, उनसे रिक्वेस्ट करते रहो। तो फिर मैंने खुद ही देखा, और अभी मेरी गाड़ी है, मौसम ख़राब है, बारिश का है, तो इसका फिर 2 बार मैं पहले ले चुका हूँ, 2-3 बार मैं पहले गाड़ी को एजेंसी में। अभी मैंने खुद समझा उस चीज़ को कि इसको, हाँ ये नॉर्मल, इसको मैं कर सकता हूँ। तो फिर मैंने खुद अपने आप किया उसको। तो अभी मैं आप लोगों को बताता हूँ उसके लिए हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हमें ये जो स्क्रू आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे एक स्क्रू है, ये स्क्रू, ये टायर है, इसके आगे बिल्कुल एक स्क्रू है। हम इस स्क्रू को खोल दें सबसे पहले, तो हमें उसके लिए एक पेचकस की ज़रूरत पड़ेगी। तो जैसे ही हम इसको आराम से खोल सकते हैं, टायर को थोड़ा सा उधर घुमा दें, उधर की कटाई कर दें, ताकि ये पेचकस से जैसे हम इसको खोलें तो दिक्कत ना आए। तो ये अब हमारा आराम से, एक हाथ से मैं वीडियो बना रहा हूँ, एक हाथ से खोलने लग रहा हूँ, तो थोड़ी सी दिक्कत है, प्लीज़ भाई कोई बुरा ना माने। तो ये इसका एक जो भी पेच था, इसको हमने इसका खोल लिया है, इसको हम रख देते हैं। अब हम सबसे पहले बोनट को ओपन करेंगे। तो बोनट को हमने ओपन कर लिया, इसको लॉक कर देते हैं। और सबसे पहले ये जो लॉक होते हैं, इनको आप पेचकस से खोल सकते हैं। जैसे पेचकस इसमें जगह होती है, तो इनको मैं पेचकस से पहले ऊपर उठा चुका हूँ, अब ये आराम से निकल जाएगा। तो दोस्तों, ये लॉक इसके दोनों हम ऊपर उठा के खोल चुके हैं, इनको हम साइड में रख देते हैं। और फिर उसके बाद में हमें ये जो है इसको लूज कर लेते हैं। अभी इतना फ्री हो गया है। अब सबसे पहले हमें ये जो लॉक होता है, जहाँ से हमने स्क्रू निकाला है, इसको यहाँ से हम पकड़ें और इसको आराम से बाहर की तरफ खींचें। जैसे हम इसको बाहर की तरफ खींचेंगे, ये अब देख पा रहे होंगे ये इतना खुल चुका है, और इतने की हमें ज़रूरत है। और इसमें कोई लॉक वगैरह टूटने का भी इतने में डर नहीं है, हम आराम से कर सकते हैं। और आप देख पा रहे होंगे ये जो इसका बजर है, ये यहाँ पे प्लेसमेंट किया हुआ है, और इसके जस्ट नीचे इसके 2 पेच है, इनको आप पेचकस से खोल लें जब भी पानी भरें। और साथ में इसका ये सॉकेट है, सॉकेट को जैसे हम निकालेंगे, बाहर निकाल के हम इसको अच्छे से एक बार वॉश कर इसको झाड़ लें। तो ये झाड़ने के बाद में इसका पानी निकल जाएगा। अभी मैं इसका 2 मिनट पहले मैं इसको ये कर चुका हूँ, और अभी ये ओके, आपको मैं दिखाऊंगा अभी कैसे काम कर रहा है। ये या तो बंद हो जाता था, या फिर इसकी वॉल्यूम बिल्कुल धीरे हो जाती थी, क्योंकि बिल्कुल टायर के पास में, और इसमें पानी चला जाता था जैसे भी बारिश के मौसम में। अभी बात करें इसकी मेन प्लेसमेंट की, तो इसकी प्लेसमेंट तो ये रहेगी, लेकिन इसकी आप ये जगह है ना, ये अप डाउन कर सकते हैं। ये जो है इसको आप अप डाउन कर सकते हैं।
तो इसको बिल्कुल नीचे की तरफ ना करें और बिल्कुल सीधा ना करें। ये जैसे मैंने टेढ़ा करके लगाया हुआ है तिरछा, आप इसको लगभग 45 डिग्री के हिसाब से इसको लगा दें। तो ये यहाँ पे पानी इसमें जाएगा, लेकिन वो हो सकता है कि वो निकल जाएगा पानी। और आप इसको अपने घर पे आराम से कर सकते हैं, एजेंसी या कहीं पे चक्कर काटने की ज़रूरत नहीं है। और बात करें हम इसको वापस लगाने की, तो जैसे हम अपना काम कर लेंगे उसके बाद में हम इन लोगों को आराम से बैठा दें। हम देख पा रहे होंगे ये लोग बैठ चुके हैं। अब हम इस स्क्रू को आराम से कस भी देंगे। तो जैसे हम इसको कसेंगे, इसको मैं बाद में कस लूँगा क्योंकि अभी एक हाथ में मेरे में फ़ोन है। तो और फिर सबसे पहले हमने जो ये लॉक लिए थे, इन लॉकों को हमने सबसे पहले एक बार थोड़ा पीछे खींचना है। जैसे हम इसको पीछे खींचेंगे तो आप देख पा रहे होंगे पीछे आ चुका है। तो जैसे हम इसको पीछे खींचेंगे, अब हम इसको आराम से यहाँ पे करके हम इसको सेट कर देंगे। अभी देख पा रहे होंगे ये सेट हो चुका है। इसको भी हम कस दें और सेम ऐसे ये दूसरा वाला भी हम लगा देंगे। तो इसको लगाने के बाद में अब आप लोगों को मैं दिखाता हूँ कि ये जो हमारा अभी कैसा काम कर रहा है। ये भी लॉक लग चुका है, ये हमने अच्छे से टाइट भी कर दिया है। ये लॉक भी हो चुका है, ये भी लॉक हो चुका है। और ये आप देख पा रहे होंगे अच्छे से लॉक हो चुका है, कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब सबसे पहले हम एक बार चाबी से इसको देख पा रहे होंगे ये अच्छे से काम करने लग रहा है अभी। ये लॉक और अनलॉक, ये जितनी इसकी वॉल्यूम होती है ये पूरी वॉल्यूम से काम करने लग रहा है। तो दोस्तों आप भी ऐसी अगर दिक्कत हो तो आप भी अपने घर पे आराम से इसको कर सकते हैं। चलो दोस्तों, प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। थैंक यू।